पूरा क्यूब बिगाड़ दो, ठीक है। ये दोनों बिगाड़ रहा है, सॉल्व करेगा कौन? आप। हाँ मैं सॉल्व करूँगा, ठीक है। जितना चाहे उतना बिगाड़ दो, सॉल्व करने का ठेका मेरा है, मतलब आइडिया मेरा है। 5 मिनट लगेगा। नहीं 5 मिनट नहीं, 2 मिनट लगेगा। ठीक है, रुकिए। 1 मिनट 40 सेकंड ऐसा करके लगेगा, ज़्यादा नहीं लगेगा। टाइमर अभी स्टार्ट करेंगे, मेरा घड़ी है। हो गया ना? हाँ चलो। ला एगो दो, एगो रखो, अभी लो वीडियो। ये वाला क्यूब सॉल्व करना है ना? हाँ। चलो आप लोग जाइए, आगे जाइए। चले इसको स्टार्ट कर लेते हैं। कौन वाला से स्टार्ट होगा रे? देखो टाइम स्टार्ट हो गया है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी बैठ सकता है, कोई टेंशन नहीं। डरिए मत, आप लोग जाइए। डर कह रहा रे, डरने से थोड़ी। 2 बच्चा आ गया है और एगो क्यूब लेके आ गया है। चलो फोन करते हैं। ठीक से आ रहा है? हाँ, 1 नंबर आ रहा है। 1 नंबर आ रहा है ना? हाँ। तब तो बढ़िया है। 1 नंबर आना चाहिए, 2 नंबर नहीं आना चाहिए ना। 2 नंबर आएगा तो कैसा होगा? खराब होगा। वो बच्चा भी आएगा। घर में टाइम कितना हुआ? टाइम छोड़ दो अभी, फिलहाल टाइम अभी छोड़ दो। टाइम से कोई लेना देना नहीं है। पहले इसको सॉल्व करते हैं, हो रहा है कि नहीं। बिगाड़ दिया था। ये वाला चीज़ भी मिलेगा नहीं, क्योंकि ये अभी खुला हुआ था, ठीक है। तो इसमें से घुमा देंगे क्यूब सॉल्व। दूसरा लाइए। 1 मिनट 32 सेकंड। नया में इतना काफ़ी है ना, तो इसके लिए एक लाइक बनता है। बंद कर दो।